अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हुवल शाफी में आपका खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू सर्दियों के अवलिन तैफ होते हैं। दोस्तों नज़ला जिसे इन्फ्लुएंजा या मुख्तसरन फ्लू भी कहते हैं, दोस्तों एक किस्म के वायरस से फैलता है। इस वायरस का हदफ हमारा निज़ाम तनफुस से होता है। दोस्तों ज़ुकाम भी निज़ाम तनफुस की ही बीमारी है, मगर इसका वायरस मुख्तलिफ होता है। नज़ला उस वक्त होता है जब इसका वायरस नाक, हलक, सांस की नालियों और मुमकिन तौर पर फेफड़ों समेत हमारे पूरे निज़ाम तनफुस को मुतासिर करता है। दोस्तों इसके बरअक्स ज़ुकाम का वायरस सिर्फ हमारे नाक और हलक पर हमलावर होता है। दोस्तों नज़ले की इब्तदाई अलामत में बुखार, थकन, जिस्म में दर्द, सर्दी लगना, सर दर्द, गले में खराश और खांसी शामिल है। दोस्तों नज़ले की शदीद हालत 3 से 4 दिन रहती है। खांसी अलबत्ता देर तक रहती है और इसे ठीक होने में 10 दिन तक लग सकते हैं, जबकि थकावट और कमजोरी का एहसास कई हफ्तों तक करा सकता है। नज़ले के वायरस का एक बार शिकार होने के 24 से 72 घंटे के अंदर आप इस मर्ज को दूसरों में फैलाने का जरिया बन सकते हैं। नज़ले के वायरस का एक बार शिकार होने के 24 से 72 घंटे के अंदर आप इस मर्ज को दूसरों में फैलाने का जरिया बन सकते हैं, जो कि वायरस का शिकार होने के फौरी बाद इसकी अलामत ज़ाहिर नहीं होती, इसलिए आपको पता ही नहीं चलता कि आप बीमार हो चुके हैं। यूँ आप खुद को मुकम्मल सेहतमंद समझते हुए अपने मामूलात ज़िंदगी निपटाते रहते हैं और जहाँ जाते हैं इसके वायरस फैलाते रहते हैं। नज़ले में मुब्तला हो तो घर से बाहर ना निकलें, कम अज़ कम उस वक्त तक जब तक बुखार उतर न जाए। एक बार बुखार उतर जाए तो फिर इससे नज़ले के वायरस दूसरों को मुंतकिल नहीं होते, इसलिए आप बेफिक्र होकर जहाँ चाहे जा सकते हैं। अलबत्ता अगर आप मज़ीद आराम करें तो इससे आप जल्द सेहतयाब होने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। दोस्तों नज़ले का वाहिद बेहतरीन इलाज कोई नहीं, अलबत्ता इसकी अलामत की शिद्दत को कम करने के बहुत से तरीके हैं। नज़ले की इब्तदाई अलामत ज़ाहिर होते हैं, अद्वियात के इस्तेमाल से इसके दौरानिये को कम किया जा सकता है। अगर इब्तदाई अलामत ज़ाहिर होने के 48 घंटे के अंदर ये दवाई इस्तेमाल कर ली जाए तो सूरत हाल पर काबू पाया जा सकता है, लेकिन अगर इसके बाद भी इस्तेमाल की जाए तो इससे नज़ले के बायस होने वाली दीगर तकालीफ को रोकने में मदद मिलती है। ये बात जहन में रहे कि नज़ले के अद्वियात बुखार, दर्द, बंद नाक खोलने और खांसी से आराम के लिए होती हैं। ये नज़ले का इलाज नहीं करती, इनसे नज़ले की हालत में कुछ आराम मिल जाता है। नज़ले की हालत में माए एशिया का इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा करें ताकि जिसम में पानी की कमी ना हो। इससे बलगम भी कम होता है। चाय, कॉफी और कोला मशरूबात का इस्तेमाल महदूद कर दें। खाना उस वक्त खाइए जब भूख हो, भूख कम हो तो हल्की फुल्की ग़िज़ा खाइए। नज़ला या जुकाम की हालत में एंटीबायोटिक का इस्तेमाल बेफायदा होता है, इसलिए कि ये अद्वियात बैक्टीरिया को हलाक कर देती हैं, किसी भी किस्म के वायरस को नहीं। अलबत्ता नज़ले की वजह से चूँकि हमारा मुदाफ़ती निज़ाम कमज़ोर पड़ जाता है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन के दरवाजे खोल जाते हैं, इसलिए अगर आप महसूस करें कि नज़ला शुरू में मामूली नोयत का था मगर बाद में इसकी शिद्दत बढ़ गई है तो इस बात का इम्कान है कि आप बैक्टीरियल इन्फेक्शन का शिकार हो चुके हैं। इस सूरत में आप फौरी तौर पर डॉक्टर से रुजू करें और पूरी सूरत हाल बताइए। मुमकिन है कि आपके लिए एंटीबायोटिक अद्वियात का इस्तेमाल ज़रूरी हो गया हो। अगर अलामत बरकरार रहे, 1 हफ्ता गुजरने के बाद भी आराम न आए या बुखार को 3 दिन से ज़्यादा हो जाए तो फौरी तौर पर डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। अगर नज़ले के साथ कोई और तिबी मसाला हो जाए तो ऐसी सूरत में भी डॉक्टर से रब्ता करने में ताख़ीर नहीं करनी चाहिए। इसी तरह 9 या ज़ायद या कम सन बच्चे को नज़ला हो जाए तब भी डॉक्टर से मशवरा जरूर लेना चाहिए। चंद अलामत ऐसी हैं जिनके ज़ाहिर होने पर नज़ले के बिगड़ने और नमूनिया होने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। मसलन सांस लेने में दुश्वारी, मुस्तकिल बुखार, बार बार कह आना जिससे जिस्म में पानी की कमी का खदशा हो, जिस्म में सूजन, मुस्तकिल खांसी, मुस्तकिल सर दर्द। नज़ले की हालत में अगर इन में से कोई एक अलामत भी ज़ाहिर हो जाए तो फौरी तौर पर डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। दोस्तों लोग नज़ले से परेशान क्यों हो जाते हैं? दोस्तों इसलिए कि नज़ले के वायरस फेफड़ों पर हमला कर सकते हैं। इससे संगीन किस्म का इन्फेक्शन जैसे नमूनिया वगैरह का खतरा बढ़ जाता है। यही वजह है कि नज़ला होने पर बाज़ अफराद फिक्रमंद हो जाते हैं, क्योंकि नज़ला अगर नमूनिया में बदल जाए तो अस्पताल में दाखिल होने की नौबत भी पेश आ सकती है और लापरवाही बढ़ जाए तो इससे मौत भी वाक़ई हो सकती है। कमज़ोर मुदाफ़ती निज़ाम वाले अफराद, बुजुर्ग, हमला ख़वातीन, नौज़ायदा बच्चे और वो लोग जिन्हें पहले से कोई बीमारी लाहक हो, इनमें नज़ले की नमूनिया में तब्दील होने का खतरा ज़्यादा होता है। दोस्तों नज़ले की वैक्सीन में इस मर्ज़ के मुर्दा वायरस होते हैं, इसलिए इससे नज़ला नहीं होता। अलबत्ता जिसम में ये मुर्दा वायरस दाखिल होने पर हमारा मुदाफ़ती निज़ाम मुतारिक हो जाता है। इससे नज़ले की मामूली नोयत की कुछ अलामत ज़ाहिर हो सकती हैं, जैसे फटू में दर्द या हल्का बुखार वगैरह। नाक के जरिए दी जाने वाली वैक्सीन में कमजोरी और नए मुर्दा वायरस होते हैं। नज़ला इससे भी नहीं होता, ताहम इससे पट्टू में दर्द और हल्के बुखार का इम्कान ज्यादा हो रहता है। ये वैक्सीन सिर्फ एक ऑप्शन के तौर पर दी जाती है और वो भी सिर्फ गैर हमला ख़वातीन और 2 से 49 साल की उम्र के अफराद को। दोस्तों नज़ले और जुकाम के वायरस एक ही तरह से फैलते हैं, यानी मुतासरा शख्स के निज़ाम तनफुस से खारिज होने वाले खुर्दबिनी आबी कतरों से। मुतासरा शख्स जब खांसता है
या चीखता है तो ये बारीक आबी कतरे फुवार की शक्ल में करीब हो मौजूद अफराद या चीजों पर पड़ जाते हैं। अगर मुतासरा शख्स हाथों पर खांसे या चीखे और इसके हाथ में रूमाल या टिश्यू वगैरह ना हो तो वो जिस चीज को छुएगा वो इन वायरस से आलूदा हो जाएगी। फिर जब कोई सेहतमंद शख्स उस जगह को हाथ लगाएगा तो इसके हाथ भी इन वायरस से आलूदा हो जाएंगे और वो शख्स उन्हीं आलूदा हाथों से अपनी नाक, मुंह या आंखों को छुएगा तो वो इस तरह नज़ले के वायरस से अपने जिस्म में दाखिल करके इस मर्ज का शिकार हो जाएगा। दोस्तों, नज़ले और जुकाम के वायरस से खुद को महफूज रखने और दूसरों तक इन वायरस के फैलाव के रोकने के लिए इन असूलों पर अमल करना चाहिए। दोस्तों, बार बार हाथ धोइए। रूमाल या टिश्यू पेपर वगैरह पर खांसें या चीखें। अगर रूमाल, टिश्यू पेपर फौरी तौर पर दस्तयाब ना हो तो दोनों हाथ मुंह पर रखें और चीखने और खांसने के फौरी बाद हाथ धो लें। दोस्तों, जब खांसी या चीख आए तो अपना चेहरा दूसरों की तरफ से हटा लें। इससे वायरस के जिस्म में दाखिल होने का इम्कान यकीनी हो जाता है। दोस्तों, फोन, कीबोर्ड और माउस जैसी चीजें जो एक से ज्यादा अफराद इस्तेमाल करते हैं इनकी सफाई का ख्याल रखना चाहिए क्योंकि वायरस इनकी सतह पर 8 घंटे तक जिंदा रह सकते हैं। नज़ले और जुकाम के मौसम में पुरहुजूम हुकूमत से हद्दुल इम्कान दूर रहने की कोशिश करें। हर साल फ्लू वैक्सीन लगवाइए। ये वैक्सीन आपको इस मर्ज से 100% तहफ़्फ़ुज़ तो नहीं देती मगर ये इस मर्ज से दूर रहने का बेहतरीन जरिया है। दोस्तों, जिस्म के मुदाफ़ती निज़ाम को क़ुव्वत देने के लिए सेहत बख्श ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करें जैसे गहरे सब्ज़, ऑरेंज और सुर्ख रंग के फल और सब्जियाँ। बाकायदगी से वर्जिश करें। अगरचे वर्जिश करने वाले अफराद भी नज़ले का शिकार हो जाते हैं लेकिन इनमें इस मर्ज की अलामत की शिद्दत कम होती है और वो तेज़ी से सेहत याब भी हो जाते हैं। इसके अलावा एरोबॉक्स और चहलकदमी जैसे वर्जिश बाकायदगी से करने से मुदाफ़ती निज़ाम मजबूत होता है। वर्जिश का कोई भी प्रोग्राम शुरू करने से पहले डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करें। दोस्तों, एलर्जी से नज़ले का शिकार होने का कोई इम्कान नहीं होता। हाँ, अलबत्ता दमे के मरीज को नज़ला हो जाए तो इससे ये मर्ज बिगड़ने का खतरा रहता है और ये मर्ज बिगड़ कर नमूनिया में बदल सकता है। 6 माह से कम उम्र के बच्चे, हामिला ख्वातीन, बुजुर्ग, कमजोर मुदाफ़ती निज़ाम के हामिल अफराद और वो लोग जिन्हें ज़ियाबतीस, फेफड़ों के अमराज, कोई दिमागी मर्ज या दिल की बीमारी हो इनके लिए भी ये मर्ज कई किस्म की पेचीदगियों का सबब बन सकता है। दोस्तों, ऐसी और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन है, इसके ऊपर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर लीजिए ताकि दूसरों तक भी वीडियो आसानी से पहुँच सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल के साथ बने रहें।